हेलो फ्रेंड्स, आप सबका स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल में। आज हम बनाएंगे आलू प्याज के पकौड़े। और आलू प्याज के पकौड़े बनाने के लिए हमने ये 5 आलू ले लिए हैं। एक बड़ा साइज का प्याज कट कर लिया स्लाइस में, ढेर सारा हरा धनिया, 2 हरी मिर्च हमने जो बारीक काट के ले ली हैं। अब हम इन आलू को हाथ से अच्छे मोटे मोटे मैश कर लेंगे, मतलब एक तरह से तोड़ लेंगे इन्हें। आपने कटे हुए आलू के भी पकौड़े खाए होंगे, कच्चे आलू के, लेकिन आप ऐसे बना के देखना, झटपट बन के रेडी हो जाते हैं। और सर्दियों के मौसम में आलू धनिया काफ़ी अच्छे मार्केट में हमें मिल जाते हैं, जिन आलू के अंदर ज़्यादा पानी नहीं होता। बस ऐसे हमें टुकड़ों में तोड़ लेने हैं। और अब हम इसमें डाल देंगे प्याज, हरा धनिया, हरी मिर्च, थोड़ा सा बेसन। बेसन हमें ज़्यादा नहीं डालना, ज़्यादा अगर हम बेसन डालेंगे तो ऊपर से करारे बन जाएंगे हमारे पकौड़े और अंदर से कच्चे रहेंगे। और ये हमारा छना हुआ बेसन है। यहाँ हम डाल देंगे थोड़ी सी लाल मिर्च। बच्चों के लिए बना रहे हैं अगर आप, तो हरी मिर्च बिल्कुल ना डालें। और थोड़ा सा हम इसमें डाल देंगे स्वाद अनुसार नमक। नमक कम या ज़्यादा आप अपनी पसंद से कर सकते हैं। अब हम इसे हाथ से मिक्स कर लेंगे अच्छे से, मिक्स कर लेंगे। पानी का इस्तेमाल हमें बिल्कुल नहीं करना, ना हमें इसमें कुछ नहीं डालना, फूलने के लिए भी कुछ नहीं डालना। जैसे कि कभी हम फुल्कियाँ बनाते हैं तो हम उसमें बेकिंग सोडा डालते हैं, इसमें हमें कुछ नहीं डालना, ना बेकिंग सोडा ना बेकिंग पाउडर। और यहाँ देखिए हमारा तेल भी अच्छे से गरम हो चुका। और यहाँ हमारा डो भी बिल्कुल रेडी है। आप चाहें तो इसे चम्मच से डालें, चाहे तो हाथ से डालें। मुझे हाथ से डालना ज़्यादा पसंद है, तो मैं इन्हें सारे पकौड़ों को हाथ से ही बनाऊंगी। तेल हमें ज़्यादा गरम नहीं चाहिए, बस ऐसा। और जल्दी जल्दी हम इसमें अपने पकौड़े डाल देंगे। आप पकौड़े भी छोटे बड़े अपनी पसंद से डालें। आप चाहें तो सर्दियों में पालक भी बहुत अच्छा आता है मार्केट में, आप चाहें तो इसमें पालक का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। बस ऐसे ही करके हमें अपने, अब हम इन्हें होने देंगे, अभी बिल्कुल नहीं छुएंगे। कलर आना शुरू हो गया, अब हम इनको पलटना शुरू कर देंगे। ऐसे ही धीरे धीरे से हम अपने सारे पकौड़ों को पलट देंगे। यहाँ हमारे पकौड़ों का कलर गोल्डन हो चुका। अब हम इन्हें एक छन्नी में निकाल लेंगे। जो इनमें एक्स्ट्रा ऑयल होगा वो सब निकल जाएगा बिल्कुल। और आवाज़ भी देखिए, एकदम क्रिस्पी और क्रंची बने हैं। आप भी एक बार ऐसे ही बनाएं इन पकौड़ों को। और देखें, यहाँ ले लिया हमने एक टिश्यू पेपर और हम उस पर निकाल लेंगे। वैसे तो ये ऑयली नहीं बने, मगर फिर बस हम सारे अपने पकौड़े बना के ऐसे ही तैयार कर लेंगे। यहाँ हमारे पकौड़े बनके बिल्कुल रेडी हो चुके हैं, बिल्कुल एकदम करारे बने हैं। और अंदर से भी देखिए बिल्कुल कच्चे नहीं हैं। आप भी ऐसे एक बार ये रेसिपी को आप ज़रूर ट्राई करें, अपने घर पे ज़रूर बनाएं। और अगर मेरी वीडियो आपको पसंद आए तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें। मिलती हूँ आपसे अगली वीडियो में। बस